असलमकुम नाजरीन मैं सैदाह आबेदी आपकी मेज़बान आज आपको नीम के दरख्त की इफादियत के बारे में बताऊँगी आप सबको मुझसे ज़्यादा मालूम होगा नीम के दरख्त के फ़वाद के बारे में लेकिन मैं जिस बात को बताना चाह रही हूँ वो है ये पाकिस्तान में नया जो सिस्टम आया है कुदरत की तरफ से ये अभी हाल में जो गर्मियां गुजरी हैं इसमें सूरज के शोलों ने बराह रास्त हिट किया है कराची शहर को ये इंटरनेट पे मैंने पढ़ा और ये आप लोग ख़ुद जानते हैं कि कितनी शदीद गर्मी पड़ी है कि सैकड़ों अमवात हो गई और इससे पहले भी आपको मालूम है कि चार पाँच हज़ार अमवात हो चुकी हैं कुछ बरस पहले गर्मी की शिद्दत से तो क्यों ना हम अल्लाह ताला की दी हुई इस नेमत से फ़ायदा उठाएं शुरू करती हूँ बिसम राहीम इम कत नबी या युह लज़ीना अमनु सल वसलम तस्लिम अल्मा सल अला मोहम्मदिन व अलामदिन कम सल तब्राहिमा व अल इब्राहिम इन ना हमीदुमजीद अल्ला बार कला मोहम्मदन व आला आल मोहम्मदन कमां बारकता आला इब्राहिमा व आला अल इब्राहिम इन्नका हमीदु मजीद रब शराली सदरी वयसरली अमरी वाही यफ़ कौली देखिए नीम का दरख्त सदियों से हज़ारहा साल से तारीख़ी तिब्बी, ज़री और मालियाती अहमियत रखता है लेकिन हुआ यह है कि यदि टेक्नोलॉजी ने हमको नए इंसान को इस दौर में दाखिल किया कि जहाँ पर दुनिया डिजिटल एज में दाखिल हो गई हर चीज़ कम्युनिकेशन है या मेडिकल है या सनती इनकलाब है यह सब जो है वो हमारे लिए बहुत अच्छी चीज़ें लेकर आए आई है आया ये ज़माना कंप्यूटर कंप्यूटर इंटरनेट और स्मार्टफोन ये इन सब चीज़ों ने दुनिया को आपस में ग्लोबल विलेज बना दिया लेकिन इस तरक्की ने हमको आलूदगी भी दी शहरों को देखिए आप आसमान नज़र नहीं आता है सिर्फ आलूदगी होती है शहरों के आसमानों पर इसी तरीके से सनती कारखानों में जो कुछ भी आ, वो निकलता है वहाँ का वहाँ की आलूदगी निकलती है सयाल शक्ल में वो सब हमारे ही जो हमारी ज़मीनी जराएं हैं पानी के उसमें डाल दी जाती है नतीजा ये है कि हमारी ज़रात भी आलूदा हमारा पानी भी आलूदा हमारी मिट्टी भी आलूदा इन हालात में अगर हम नीम के दरख्त से फ़ायदा उठाएँ नीम के दरत से क्यों फ़ायदा उठाएं क्योंकि नीम के दरख्त में बेशुमार फ़वाद हैं ये ये एक बहुत ही बेहतरीन दरख़त होता है ऊंचा मज़बूत घनेरा ख़ूबसूरत और बहुत ही इसकी छाँव जो होती है वो आम दरख्तों के नस्बत ढाई फ़ीसद ज़्यादा होती है साया देने वाली और आराम पहुंचाने वाली एक हरा भरा घना सायादार और माहौल दोस्त दरख्त है ये इसकी जड़ें गहरी होती हैं और मजबूती से ज़मीन में पेवस्त होती हैं इसका तना सिडोल और भारी भरकम होता है और कद भी बहुत ज़्यादा बुलंद नहीं होता है दरख्त की शाखें फैली हुई होती हैं और सेहतमंद होती हैं इन पर सरसब्ज गोपले आती हैं और इसके फल को निमकोली कहते हैं या निबोली कहते हैं ये बड़े ख़ूबसूरत लगते हैं निबोली या निम्कोली जब पकती है तो इसमें कदरे मिठास आ जाती है थोड़ी सी करवाहट होती है लेकिन ये कि मिठास आ जाती है परिंदे इसे बहुत शौक़ से पसंद करते हैं और वो लोग जिनको के जल्दी बीमारियां हैं वो भी इसको अगर इस्तेमाल करते हैं तो वो जल्दी शफा हो जाते हैं ये दरख्त तो कदीम ज़माने से इसकी छाल इसक, इसकी निबोली इसके पत्ते ये सब तो क़दीम ज़माने से इस्तेमाल होते आ रहे हैं और है, तो में इसके बहुत ज़्यादा अहमियत है बुनियादी तौर पर एशिया अफ्रीका अमरीका ऑस्ट्रेलिया और जुनूबी बहरुल क़ाहिल के जजायर के खुश इलाक़ों में और हिंदुस्तान के रियातों में वसी पैमाने पर ये पाया जाता है 19वीं सदी की बात है जब अंग्रेजों ने भारत के दारुल हुकूमत दिल्ली को असर बसाना शुरू किया तो मतदिल मौसम हासिल करने के लिए उन्होंने जगह जगह नीम के पेड़ लगवा दिए म्यांमार के वस्ती हिस्से में नीम का दरख्त बहुत आम है जनूबी बैरूकल और जजायरे फिजी में भी ये पाया जाता है नीम का दरख्त इंडोनेशिया में जावा के नशे भी शुमाली और मशरक़ी हिस्सों में और मशरक़ में फ्रेर जजायर जैसे बाली लॉमबॉक सम्बावा में मौजूद है फिल्पाइन में इसे पिछली सदी में और जुनूबी चीन के जैली ट्रापिकल जजीरे के सत्तर और अस्सी की दहाई में इसे इंट्रोड्यूस करवाया गया अब मैं बता रही हूँ कि इस दरख्त का लगाना सऊदी अरबिया में भी कितना ज़्यादा मुफ़ी हो सकता है इस दफ़ा जो हाजियों की अमवात हुई हैं वो बड़ा इबरतनाक मंजर था और जो बताया है चश्मदीद गवाहान ने और आप इंटरनेट पर देखिए चटियल धूप में मर जाने शहीद हो जाने वालों वो मरे तो नहीं हैं मरहूमीन बल्कि वो शहीद हो गए हज की राह में गए थे और चटियल धूप में उनकी लाशें पड़ी हुई हैं बेयारो मददगार इस रास्ते में देखिए मैं मुझे मैं कहना नहीं चाहती हूँ लेकिन ये कि सैकड़ों अमवात हुई हैं पाकिस्तानियों समेत जहाँ जहाँ से गए थे लोग वहाँ हाजी वो सब शहीद हुए और पूरे रास्ते में ना धूप धूप तो भरी हुई थी ना साया था ना पानी था तो ये कितनी अच्छी बात होगी अगर उस रास्ते में दो तरफा दरख्त नीम के दरख्त लगा दिए जाएं हाजियों की सहूलत के लिए और जगह जगह कूलर रख दिए जाएं क्योंकि हज की आमदनी काफ़ी होती है उस आमदनी का कुछ हिस्सा हाजियों की फ़लाह व बहबूद खर्च किया जाए तो ये कितनी अच्छी बात होगी इसकी जज़ा खुदा देगा सऊदी गवर्नमेंट को और जो इसके इंतज़ाम संभालेंगे उन सबको अल्लाह ताला जजा देगा और यही बस आज की मेरी पोस्ट थी अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफो अमान में रखे आपके घरों में परवरदिगार आलम ठंडा ठंडा साया रखे आपके घरों के चराग जलते रहें जिन घरों में बच्चियां शादियों के काबिल हैं उन्हें नेक शरीक हयात फ़रमाए जो बच्चे शादी के काबिल हैं उन्हें बेहतरीन शरीक हयात फरमाए जो बे हैं परवरदिगार आलम उनको साहेब औलाद करे जो बेरोज़गार हैं अल्लाह ताला उन्हें जन हज़रत सलाम की रोज़ी के सबके में बेहतरीन रोज़ी अता फ़रमाए अपनी मेज़बान को इजाज़त दीजिए व आखिर दावाना अलहदिल्लाबीन वसलात वसलाम वा ख़ैरमसलिन वाले तयबी ताहरीन ख़ुदाफिन